चोर पप्पू रात को एक घर में घुसा। अंधेरे में अलमारी खोलते ही किसी ने पीछे से कहा, रुको, मैं जीसस हूं, सब देख रहा हूं। पप्पू डरकर बोला, कौन? लाइट जलाई तो देखा एक तोता बैठा था। पप्पू हंस पड़ा, ओए तू जीसस है? तोता बोला, हाँ, और वो पीछे खड़ा डोबरमैन कुत्ता राम है। पप्पू ने पीछे देखा, राम गुर्राता हुआ दौड़ पड़ा। बाकी कहानी तो पप्पू के चीखने से ही समझ आ गई।